अबे तू पेट्रोल भरने लग गया, तेरी यही औकात है। चल मेरी गाड़ी का टैंक फुल कर। अबे ओ खेबड़ी, हिसाब में बोल, नहीं भर रहा तेरी गाड़ी में पेट्रोल। अच्छा, ये पेट्रोल पंप तेरे पिताजी का है? रुक, मैं अभी मेरे भैया को बुला के लाती हूँ। अबे तू चाहे जिसको बुला के लिया, लेकिन तेरी गाड़ी में पेट्रोल तो नहीं भरेगा। हेलो भैया। क्या हुआ बहन? पेट्रोल पंप पर आओ तो जल्दी से। ठीक है, अभी आ रहा हूँ। हाँ बहन बोल, क्या हुआ? कौन दिक्कत दे रहा है? भैया ये देखो, मेरी गाड़ी में पेट्रोल नहीं भर रहा। क्यों रे, पेट्रोल भरना। अबे ओए, कहाँ से भरूं? वो खेबड़ी बैटरी वाली गाड़ी लेके आई है। घर चल, चल जल्दी।